देख सकते हैं दोस्तों, बारिश बहुत अच्छी हुई है। बहुत बारिश हुई है ना, बारिश बहुत हुई है। ये पानी सीधा जाके गोमती नदी में मिलता है ना। ये एक छोटा सा नाला है और देख सकते हैं नदी जैसा पूरा हो गया। ये इतना ज़्यादा बारिश हुई है रात में। लखनऊ में बहुत ज़ोरदार बारिश देख सकते हैं। एक ये नाला है जो बहुत ज़्यादा पानी से भर चुका है। आज रात में 12 बजे से बारिश हुई है। दिन में करीब करीब मान के चलिए 2 बजे तक, 2 बजे तक लगातार बारिश हुई है, 12 बजे रात से। और पानी इतना ज़्यादा हो गया है, देख सकते हैं इतना ज़्यादा बारिश हुई है, इतना पानी गिरा है। इतना ज़्यादा पानी गिरा है बारिश का लखनऊ में, आप देख सकते हैं, आपके सामने है। ये समझिए लमसम हर बार विश्वकर्मा पूजा के आसपास ऐसी बारिश हो जाती है लखनऊ में। पिछले साल भी हुई थी, उसके पिछले साल भी हुई थी और इस साल भी हो गई। 2021 में हुई, 22 में हुई और 23 में भी देख सकते हैं। ठीक उसी तरह से बारिश हो गई है विश्वकर्मा पूजा के कुछ दिन पहले।